ये हमारे पास आई है आज पल्सर बजाज की 150 सीसी। तो आपको इसकी साउंड सुनाते हैं और दिखाते हैं इस गाड़ी में असली प्रॉब्लम हुई क्या है। और ये एक्सीलेटर भी छोड़ रही है। जब इसको हाई करते हैं ये सांस छोड़ने लगती है। इसके हेडफोन को ओपन करते हैं और हाई करते हैं। काम होने वाला है। और ये देखिए क्रैंक है, अभी ये चल सकती है। और हम लोग इसका टाइमिंग पैड चेंज करने वाले हैं, टाइमिंग चैन, सीजर गियर, ये सारा कुछ चेंज होगा। ब्लॉक का और हेड का लेथ वर्क होगा। तो मैं दिखाना चाहूँगा आपको। ये देखिए पूरी गाड़ी खुली पड़ी है, पल्सर बजाज की 150 सीसी। ब्लॉक है, मैं आपको इसमें दिखाना चाहूँगा। ये थोड़ी सी लाइनिंग आ चुकी है इसमें, ऐसे रोशनी में करके मैं दिखाना चाहूँगा। आप यहाँ से देख सकते हैं थोड़े बहुत ये स्क्रैचेज आए हुए हैं इसमें। गाड़ी वाइट स्मोक देने लगी थी। और ये आप सीजर गियर को देख सकते हैं, ये बिल्कुल प्ले हो चुकी है। मैं दिखाना चाहूँगा, ये साइड प्ले भी बहुत ज़्यादा है इसमें। इसके लिए हम लोग इसको चेंज करने वाले हैं, क्योंकि वाइब्रेशन की प्रॉब्लम रह जाएगी। इसका काम होता है वाइब्रेशन मेंटेन रखना। तो चलिए सारा कुछ को क्लीन करते हैं और लेथ वर्क करके फिर बांधते हैं इसको। तो हम लोगों ने इस चेम्बर को अच्छे से साफ़ कर लिया। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी गंदगी नहीं है इसके अंदर। जब भी कोई इंजन बांधे तो साफ़ का खास करके ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और अच्छे से साफ़ करें। आप देख सकते हैं हम लोगों ने ब्लॉक को भी बोर करा लिया है। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल साइन कर रही है। अच्छे से इसको भी साफ़ कर लिया है। और एक केम साफ पड़ता, इसकी ये वाली बैरिंग प्ले हो चुकी थी, तो ये बैरिंग हम लोग नया डाले हैं। बाद बाकी ये अच्छा है। और हेड पे भी हम लोगों ने अच्छे से वाल्व बिठा लिया है, वाल्व गाइड भी बिठा लिया है। आप देख सकते हैं इसके अंदर। और इसकी भी क्लीनिंग हो गई है बिल्कुल अच्छे से। हमेशा क्लीनिंग पे ध्यान दें। तो चलिए इसकी ब्लॉक को और हेड को बिठाते हैं। देख सकते हैं हम लोगों ने टाइमिंग भी टॉप पे ले लिया है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों निशान कट के जो है वो दोनों टॉप पे हैं। और हेड बिठा लिया है, ब्लॉक बिठा लिया। यहाँ से भी आप टाइमिंग देख सकते हैं, ये टॉप पे है। यहाँ पे एक निशान है, मैं दिखाना चाहूँगा। देखिए बिल्कुल इसके पैरेलल होना चाहिए। चलिए अब इसकी हेड कवर लगाते हैं और टाइप एरर्स करते हैं, फिर सीजर गियर और क्लच साइड की सारा कुछ लगाते हैं। तो हेड बिल्कुल अच्छी तरीके से बैठ चुका है। आप देख सकते हैं हेड और ब्लॉक सारा कुछ हम लोगों ने बिठा लिया है। और हेड का ये कवर भी बिठा लिया है। अब टाइमिंग लिया जा रहा है। इसको फाइनली 8 नंबर के बोल्ट सारे जो है टाइट करने के बाद इसका टाइमिंग लिया जाएगा। फिर हम लोग सीजर गियर टाइमिंग मिलाएंगे, उसको भी दिखाने वाले हैं। आप देख सकते हैं सारा कुछ एकदम प्रॉपर हो रहा है। यहाँ पे क्लीनिंग का भी काम चल रहा है, ये सारे अभी क्लीन करने बाकी है। देखिए हम लोग नया सीजर गियर भी डालने वाले हैं इसमें। ये मूवी पंप है और आप देख सकते हैं इसको हम लोगों ने बहुत अच्छे से साफ किया है। और थोड़ा भी गंदगी नहीं है इसमें, तो थोड़ी भी गंदगी नहीं है इसमें। आप देख सकते हैं ये सीजर गियर बोलते हैं इसको। इसकी टाइमिंग कैसे ली जाती है चलिए समझाते हैं। तो आप देख रहे हैं सारा कुछ ये पैरेलल है। मैं इसको हटा के दिखाना चाहूँगा। देखिए पैरेलल है,
तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसमें एक टूल लगा लें जो इसका आता है, सीजर लॉक करने के लिए होता है। इसको एंटी लॉक वाई घुमाना है इसको। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ से लेंगे, आप देख सकते हैं बिल्कुल पैरेलल है। तो 1 और 2, यहाँ पे 2 पे आके इसको लॉक कर लेना है। ज़्यादा घुमाएंगे तो भी वाइब्रेट करेगा और अगर 1 लेंगे तो भी वाइब्रेट करेगा। अब इधर इसको एंटी लॉक, मतलब एक इधर के साइड और ये वाला इधर के साइड। तो चलिए इसको ऐसे पलट लेते हैं। और देखिए ये पैरेलल है तो इसमें भी लेंगे 1 और 2 और यहाँ पे इसको लॉक कर लेंगे। बहुत इजी है, कोई भी कर सकता है। देख सकते हैं आप, ये टाइमिंग ले चुके हैं इसका हम लोग। तो आप देख सकते हैं हम लोगों ने ये सीजर गियर की टाइमिंग भी ले ली है और आपको टाइमिंग दिखाना चाहूँगा। आप यहाँ से देख सकते हैं ये जो कट की निशान दिख रहा है आपको, और ये चेम्बर में भी एक निशान है, मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देख रहे हैं ये निशान है, ये बिल्कुल परफेक्ट इसके ऊपर आना चाहिए। और यहाँ से आप हेड की भी टाइमिंग देख सकते हैं जो कि बिल्कुल टॉप पे है, और सीजर की भी टाइमिंग टॉप पे है। चलिए इसका क्लच प्लेट फिट करते हैं। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल पूरे तरीके से तैयार हो चुकी है इंजन, और इसमें इंजन ऑयल डालने का काम चल रहा है। देख सकते हैं थोड़ी देर बाद इसको हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। तो पूरा सामान लगाने के बाद देखिए हम लोगों ने साइलेंसर भी लगा लिया है और इसमें पेट्रोल भी डाल लिया है। चलिए इग्निशन ऑन करते हैं, स्विच को भी ऑन करते हैं और इसकी आवाज़ मैं आप लोगों को सुनाने की कोशिश करता हूँ। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। और आप देख सकते हैं इसकी आवाज़ एकदम स्मूथ आई है। और पहले जो आप लोगों ने आवाज़ सुनी थी वो कट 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 क्या क्या आ रहा था। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट स्मूथ साउंड आया है इसका, कहीं से कोई किट-पिट कुछ नहीं। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सपोर्ट करें। देख सकते हैं आप, ये बजाज पल्सर है और ये गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। देखिए कितना अच्छा साउंड इसका उतर के आया है।